मैं करने वाला हूँ ऐसा पीसी बिल्ड जिसमें मैं खेल सकता हूँ GTA 5 वेरी हाई ग्राफिक्स पर। तो उस पीसी में मैं कौन-कौन से कंपोनेंट्स यूज़ करने वाला हूँ, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को हिंट दे देता हूँ। मैं यूज़ करने वाला हूँ i7 का प्रोसेसर और बजट मेरा क्या है? बजट मेरा है गाइस 25,000 का। उसमें मैंने अपने पीसी में ग्राफिक कार्ड भी यूज़ करा है। तो फुल वीडियो देखने के लिए नीचे आप लोगों को लिंक मिल जाएगी हमारे वीडियो की, तो आप लोग फुल वीडियो जाकर के वहाँ से वॉच कर सकते हो और वीडियो काफ़ी अमेज़िंग होने वाली है, तो जाके सपोर्ट कर देना दोस्तों।